Okay, students. So last time I think we have completed the first exercise, right, bacho? And after that, I think I had given you many questions for practice, right? Have you all tried to solve those questions? Okay, good. We have already created a Telegram group for your doubts and difficulties. Okay. So you need to post your questions there, okay? Because I am not taking questions right now, like the doubt questions. ठीक है, थोड़ा आगे का थोड़ा कुछ नया पढ़ाई करते हैं हम लोग. Already I think एक दो लोगों ने शायद भेजा था उसके अंदर. ठीक है, so I will reply there only. थ्री पॉइंट ए में किसी को कोई डाउट नहीं है ना, किसी क्वेश्चन के अंदर 3.1 में. ओके, now here I assume that you all are aware of all those formulas which we have done, because integration is a continuation of the concepts which we have learned in the previous exercise. So if anyone have not done formula yet and not practiced those questions which I have given you for practice, it will be very difficult for them to understand the new concepts in integration. Okay. So today we are going to start with methods of integration. Methods of integration.
जिस फंक्शन को हम इंटीग्रेट करते हैं बच्चों, उसको हम इंटीग्रल भी बोलते हैं। लाइक इंटीग्रेशन के साथ जब होता है तो उसको इंटीग्रल्स भी बोलते हैं हम लोग, ठीक है। सो समटाइम्स व्हाट विल हैपन, द इंटीग्रल्स विल बी इन अ कॉम्प्लेक्स फॉर्म एंड वी मे हैव टू यूज सम फॉर्मूला, सम मेथड, यू नो, टू कन्वर्ट दोज, यू नो, congested or difficult problem into a simple problem. So we use three methods for that. The first method of integration is called as integration by substitution. We are already aware of substitution, not in integration, but हमको मालूम है कि substitution करने से जो problem होता है वो easily solve हो जाता है, right? जो कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम है वो एक सिंपल दिखने लगता है, क्योंकि हम जो उसमें कॉम्प्लेक्स टर्म होता है उसको ही कुछ एज्यूम कर लेते हैं, राइट? सो इंटीग्रेशन बाय सब्स्टिट्यूशन। सेकेंड होता है इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स, इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स। ये इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स is nothing but UV rule of integration. मैंने बोला था ना आपको, formula दिया था मैंने, but I told you that we will do it separately. That UV rule of integration is called as integration by parts. And the last one is integration by partial fractions. Partial fractions. Okay, so these are some special type of questions. इसका हमको partially fraction निकालने के बाद उसका integration हम find out करते हैं. So integration by parts के ऊपर एक exercise है, integration by partial fractions के ऊपर एक exercise है, वो last के दो exercise है. Second last exercise is integration by parts, उसके बाद partial. उसके पहले जितने भी exercise है वो सब इंटीग्रेशन बाय सब्स्टिट्यूशन होते हैं, एंड इंटीग्रेशन बाय सब्स्टिट्यूशन इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट मेथड इन दिस एंटायर चैप्टर. ये समझ में आ गया आप लोगों को, तो समझ लो कि इंटीग्रेशन आपको आ गया. ओके, अभी इसके अंदर सबसे पहले एक थियोरम है, मेनी टाइम्स इट हैज बीन आस्क्ड इन your board exams also. So this is a theorem of integration of substitution. So all of you will put heading here, theorem integration by substitution. Integration by substitution. Statement is, if x is a function of t, ft likhte hain phi t, isko phi symbol. If x is a function of t, is a differentiable function of t, t, then integration of f of x dx is equal to integration of f of phi t into phi dash t dt. Now you may not be understanding the symbol, don't worry, I'll explain. Just write down first. Yes.
सबसे पहले हम इसका प्रूफ देख लेते हैं, फिर इसको यूज कैसे करते हैं वो मैं बताऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा। पहले ऐसा होता है, इसको हम प्रूफ कर लेते हैं। प्रूफ विल स्टार्ट विथ वॉट एवर इज गिवन। क्वेश्चन में क्या बोला है, एक्स इज अ फंक्शन ऑफ टी, इज अ डिफरेंशियबल फंक्शन, राइट? सो आई विल स्टार्ट विद द सेम दैट सिंस एक्स इज इक्वल टू 5t is a differentiable function of t, ठीक है। अगर ये differentiable function है, इसका मतलब I can differentiate this with respect to t, isn't it? I can differentiate with respect to t, that is the meaning of differentiable. So, मैंने क्या किया यहां पर, डिफरेंशिएट किया विथ रिस्पेक्ट टू टी। तो एक्स का डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू टी होगा डी एक्स बाई डी टी, और अगर एफ एक्स होता तो एफ एक्स का डेरिवेटिव हम क्या करते, एफ डैश एक्स करते, है कि नहीं, विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। तो विथ रिस्पेक्ट टू टी है तो फाइव टी का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, फाइव डैश टी। सबको ये पहला पॉइंट समझ में आया, एवरीवन? ये दो लाइन में किसी को कोई डाउट है कि एक्स डिफरेंशिएबल है तो हम ऐसा लिख सकते हैं विथ रिस्पेक्ट टू टी। ओके फाइन, नाउ इफ दिस इज क्लियर, सिंस वी नीड टू प्रूव इंटीग्रेशन एफ ऑफ एक्स with respect to x, so what I'll do here now, I will assume ki let jo wo integration humko find karna hai f of x ka with respect to x, theek hai, I'm assuming let it is a another function gx, this is assumption, I'm assuming integration of fx is gx. Now students, you all know, अगर इंटीग्रेशन ऑफ एफ एक्स जी एक्स है, इसका मतलब जी एक्स का डेरिवेटिव एफ एक्स है, यस और नो? हेलो, सो दिस इंप्लाइज, आई कैन से इंटीग्रेशन एफ एक्स जी एक्स है, इसका मतलब डेरिवेटिव ऑफ जी एक्स विथ रिस्पेक्ट टू एक्स इज एफ एक्स। करेक्ट? ओके, नाउ मैं सबको नंबर दे देता हूं, दिस इज नंबर वन फॉर एग्जांपल, दिस इज नंबर टू। तो पहला हमने गिवन से किया, सेकंड वाला हमने एज्यूम किया, ठीक है। अभी हम क्या करने जा रहे हैं, ध्यान से देखेंगे। प्रूफ क्या होता है, प्रूफ में आपको कुछ चीजें मतलब याद रहनी चाहिए कि कैसे किया था हमने, पहले क्या किया था। इसके लिए थोड़ा सा मैं आपको इस तरीके से बता रहा हूँ। इसके बाद क्या करना है मालूम है आपको, यहाँ पर डेरिवेटिव ऑफ जी एक्स विथ रिस्पेक्ट टू एक्स है ना, अब हम क्या करेंगे, हम डेरिवेटिव ऑफ जी एक्स निकालेंगे विथ रिस्पेक्ट टू टी। सो कंसीडर डेरिवेटिव ऑफ जी एक्स विथ रिस्पेक्ट टू एक्स तो एफ एक्स है, बट वी आर फाइंडिंग डेरिवेटिव ऑफ जी एक्स विथ रिस्पेक्ट टू टी। अभी याद करो, अगर मैं पूछूं आपसे कि x square का डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू टी क्या है, तो आप क्या करते थे पहले, x square का डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू टी कैसे करते थे? पहले आप x square का डेरिवेटिव करते थे 2x, और फिर आप x का डेरिवेटिव करते थे t से, राइट? ऐसी करते थे ना बच्चों, ये वाला देखो समझ में आ रहा है इसमें किसी को प्रॉब्लम? अगर मैंने पूछा डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू टी लॉग एक्स का क्या होगा, तो आप क्या करते थे, लॉग एक्स को पहले वन अपॉन एक्स लिखते थे, बाद में आप डी एक्स बाई डी टी लिखते थे ना ऐसे। अच्छा, अब इसी चीज को ना मैं थोड़ा सा चेंज करके देखता हूँ। अच्छा मुझे ये बताओ, ये टू एक्स क्या है, वॉट इज दिस टू एक्स, ये टू एक्स कहाँ से आया? आप क्या बोलोगे, सर डेरिवेटिव ऑफ एक्स स्क्वायर, राइट? बट इतना ही नहीं बोलोगे, आप बोलोगे सर डेरिवेटिव ऑफ एक्स स्क्वायर विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, यस और नो?
एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू एक्स इज 2x। तो इसका मतलब इन शॉर्ट क्या हो गया कि अगर आप डेरिवेटिव किसी फंक्शन का निकालते हो विथ रिस्पेक्ट टू सम अदर वेरिएबल, तो पहले आप उस फंक्शन को डेरिवेटिव करते हो, पहले आप उस फंक्शन को डेरिवेटिव करते हो विथ रिस्पेक्ट टू x, दिख रहा है आपको x यहाँ पर, और बाद में फिर जो x है उसको विथ रिस्पेक्ट टू t इंटीग्रेट करते हो, डेरिवेटिव करते हो। ये हम लिखते नहीं थे बट इट इज हिडन, राइट। सो लेट्स सी हियर, अब यहां देखो, अभी डेरिवेटिव ऑफ जी एक्स निकालना है विथ रिस्पेक्ट टू टी। तो सबसे पहले क्या होगा, पहले तो जी एक्स का डेरिवेटिव, क्योंकि देखो टी है और उधर एक्स है, तो पहले तो जैसे एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव 2x लिख देते थे, लॉग एक्स का डेरिवेटिव 1/x लिख देते थे, वैसे ही जी एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा विथ रिस्पेक्ट टू टी। तो पहले तो जी एक्स का डेरिवेटिव डी बाई डी एक्स ऑफ जी एक्स होगा, डू यू एग्री, पहले तो विथ रिस्पेक्ट टू एक्स होगा, फिर इंटू होगा एक्स का डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू टी। सबको ये लाइन समझ में आया बच्चों? ये समझ के देखो, अगर हम किसी भी फंक्शन का विथ रिस्पेक्ट टू टी से इंटीग्रेट करेंगे तो पहले उस फंक्शन का, सॉरी विथ रिस्पेक्ट टू टी डेरिवेटिव करेंगे, तो पहले उस फंक्शन का डेरिवेटिव होगा विथ रिस्पेक्ट टू द सेम वेरिएबल, जिस वेरिएबल में वो है, बाद में हम उसको करते हैं ना। देखो वाई के टर्म्स में भी हम करते थे, जैसे देखो वाई स्क्वायर का डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू एक्स करना रहता था, तो क्या करते थे, पहले हम 2y लिखते थे ना, अब ये 2y क्या है, ये 2y एक्चुअली वाई स्क्वायर का डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू y है, और बाद में फिर हम dy by dx लिखते थे। आई होप एवरीवन अंडरस्टैंडिंग है मैं कैसे लिखा है मैंने ये। ओके, सो इफ यू हैव अंडरस्टूड दिस, तो डेरिवेटिव ऑफ जी एक्स विथ रिस्पेक्ट टू एक्स तो हमने इक्वेशन 2 में से लिखा है, लिख सकते हैं हम लोग एफ एक्स, और इक्वेशन 1 से डी एक्स बाई डी टी भी मालूम है मुझे, राइट। सो फ्रॉम 1 एंड 2, अच्छा इसको मैंने, इसको एक रीजन भी दे सकते हैं, ये कैसे आया, ये चेन रूल है ना, बाई चेन रूल रीजन के लिए। अब मैंने क्या किया, फ्रॉम 1 एंड 2 इसकी जगह एफ एक्स लिख दिया, और इसकी जगह क्या था, फाइव टी, फाइव डैश टी, तो फाइव डैश टी लिख दिया। फ्रॉम 1 एंड 2, यस आई होप एवरीवन अंडरस्टूड दिस। अच्छा ऑल्सो सिंस यहां पर टी है तो ये भी टी के फॉर्म में होना चाहिए। एक्स कैन बी रिप्लेस्ड बाई, क्वेश्चन में जो दिया है x equal to 5t है ना, I can replace x by 5t, isn't it? So I can write this as f of 5t into 5 dashed given, yes। तो आपको फाइनली यहां तक क्या आया है कि डेरिवेटिव ऑफ जी एक्स इज दिस With respect to t, with respect to t, यहां तक सबको समझ में आ गया? Okay, now, by definition of integration, ध्यान से देखना, अभी हमने थोड़ी देर पहले यूज किया था, इंटीग्रेशन अगर फंक्शन का है एक दूसरा फंक्शन, तो दूसरे फंक्शन का डेरिवेटिव ये फंक्शन होगा। अब उल्टा यूज कर दो, अगर डेरिवेटिव ऑफ जी एक्स विथ रिस्पेक्ट टू टी इज दिस, इसका मतलब इंटीग्रेशन ऑफ दिस फंक्शन विथ रिस्पेक्ट टू टी इज जी एक्स, डू यू एग्री एवरीवन, कम ऑन। सो आई कैन से कि डेरिवेटिव ऑफ जी एक्स अगर ये है तो इसका मतलब क्या हो गया कि इंटीग्रेशन ऑफ ये फंक्शन एफ ऑफ फाइव टी
phi dash t with respect to what? With respect to जिससे डेरिवेटिव था, उधर t था तो इधर भी dt आएगा, is equal to g of x. सबको समझ में आया? Yes. Easy है ना, gx का डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू t इज दिस फंक्शन, तो इंटीग्रेशन ऑफ दिस फंक्शन विथ रिस्पेक्ट टू t इज gx. राइट? ओके, अभी हम बस प्रूफ के लास्ट लाइन तक पहुंच गए. और gx को बच्चों हम क्या कर सकते हैं, वापस से इंटीग्रेशन fx लिख सकते हैं क्या? क्योंकि वो तो हमने एज्यूम किया था ना कि gx क्या है, इंटीग्रेशन fx है. राइट? सो देयरफॉर gx इज रिप्लेस्ड बाय इंटीग्रेशन ऑफ fx विद रिस्पेक्ट टू x. राइट? इज इक्वल टू, राइट में तो ऐसा है जैसा है वैसा ही लिख दो, phi dash t dt. ये हमने assumption था ना हमारा. Assumption. Have you all understood, everybody? कैसे किया हम लोग ने प्रूफ, सबको समझ में आया? दिस क्वेश्चन, दिस प्रूफ कैन कम फॉर 4 marks. यस, सो दिस इज योर फाइनल थिंग विच वी वॉन्टेड टू ब्रिंग एज अ प्रूफ दैट. आई होप एवरी वन अंडरस्टूड वेरी क्लियरली. दो तीन चीजें हैं जो आपको याद रखनी पड़ेंगी, मतलब बोलेंगे कि मैथ्स याद रखना कैसे पड़ेगा, क्योंकि प्रूफ है ना बच्चों ये, तो आपको उसका मेथड याद होना चाहिए कि मुझे ऐसे ही प्रूफ करना है. तो मैं आपको थोड़ा वापस से लॉजिक बताता हूँ याद रखने के लिए कि कैसे याद रखोगे. अभी देखो क्वेश्चन में ये स्टेटमेंट तो आने वाला है कि हमको ये प्रूफ करना है. तो फर्स्ट थिंग क्या है, एनी प्रूफ विल स्टार्ट विद वॉट एवर इज गिवन. राइट? तो हम स्टार्ट करेंगे x is phi t. Is a differentiable function of t given है. Differentiate कर दिया with respect to t, क्योंकि t दिया है ना, यहाँ पर variable सब important है. तो with respect to t किया, तो x तो with respect to t करेंगे तो dx by dt आएगा. अब ये तो t है, तो phi t का direct phi t, phi dash t हो गया, उसको number one ले लिया. फिर हम given का काम हो गया. अब नीचे वाला लाइन प्रूफ जिसको करना है उसका लेफ्ट लिया, उसको एज्यूम किया कि let it is a function of x. मतलब ये याद करने के लिए मैं बता रहा हूँ कि पहले गिवन लिया, गिवन के बाद फिर क्या याद रखना है कि प्रूव दैट करना है, उसको लेफ्ट वाले को एज्यूम करना है. तो मैंने एज्यूम किया कि वो एक फंक्शन है gx. अगर इंटीग्रेशन fx gx है तो इसका मतलब डेरिवेटिव ऑफ gx fx होगा विद रिस्पेक्ट टू सेम वेरिएबल. वो नंबर टू हो गया. एंड देन यहां से हमको नेक्स्ट पॉइंट का हिंट आएगा कि डेरिवेटिव ऑफ gx विद रिस्पेक्ट टू x है, सो लेट अस फाइंड आउट डेरिवेटिव ऑफ gx विद रिस्पेक्ट टू t. तो पहले तो gx x में है तो उसका डेरिवेटिव x में होगा with respect to x होगा. बाद में जो वेरिएबल है उसका डेरिवेटिव with respect to t होगा. This is by chain rule. फिर gx का डेरिवेटिव with respect to x, क्वेश्चन में हमने सेकंड इक्वेशन से निकाला है fx है वो, और dx by dt हमने यहाँ से निकाला है phi dash t, और बाद में x के जगह given में phi dash phi t put कर दिया. तो आपको यहाँ पर मिल गया कि डेरिवेटिव ऑफ gx ये फंक्शन है, डेरिवेटिव ऑफ gx ये फंक्शन है विद रिस्पेक्ट टू t. तो इसका इंटीग्रेशन विद रिस्पेक्ट टू t gx होगा. तो वही किया, इसका इंटीग्रेशन विद रिस्पेक्ट टू t इज gx, और बाद में gx को assumption से रिप्लेस कर दिया, gx इज इंटीग्रेशन ऑफ f of x, hence the proof. I hope everyone have understood very clearly. So this question, if it comes, this theorem, it will be asked for 4 marks students. ठीक है, अभी ये तो हमने थ्योरम कर लिया. अब एक्चुअली ये है क्या बताऊं, मैंने क्या बोला, इट इज अ मेथड ऑफ सब्स्टिट्यूशन का थ्योरम. सो व्हाट एग्जैक्टली दिस स्टेटमेंट सेज, उसको जरा हम लोग अभी इसका पोस्टमार्टम करते हैं. And we'll try to understand. Suppose if you have a function fx, जो बहुत complex function है,
उसका इंटीग्रेट करना है, ठीक है। तो हमने यूज किया कि इंटीग्रेशन को मैं सब्स्टिट्यूशन से करूंगा, मतलब मैं एक्स के जगह कुछ सब्स्टिट्यूट करूंगा, राइट, दैट इज व्हाट इट मींस, राइट। इंटीग्रेशन ऑफ एफ ऑफ एक्स डीएक्स है, मुझे इसको इंटीग्रेट करना है, एफ एक्स का डायरेक्टली नहीं हो रहा है, कॉम्प्लेक्स है, सो आई थॉट ऑफ गोइंग फॉर सब्स्टिट्यूशन। सो व्हाट रूल सेज, यू विल बी सब्स्टिट्यूटिंग समथिंग ना, तो सपोज एक्स के जगह आप एक्स के टर्म्स में तो नहीं करोगे ना, टी के टर्म्स में कुछ सब्स्टिट्यूट करोगे, इजंट इट, हेलो, एक्स के जगह कुछ टी के टर्म्स में अज्यूम करोगे। तो सपोज मैंने एक्स के जगह जो फंक्शन अज्यूम किया वो टी के टर्म्स में अज्यूम किया, उसको मैंने फाइव डैश फाइव टी बोला। अभी एक्स की जगह टी स्क्वायर हो सकता है, एक्स की जगह टी हो सकता है, एक्स की जगह रूट टी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है ना। तो मैंने सिंपली उसको एक जनरलाइज फॉर्म में करने के लिए मैंने क्या किया, एक्स इज फाइव टी। तो मेथड ऑफ इंटीग्रेशन के में सब्स्टिट्यूशन मेथड क्या बोलता है, जब भी आप एक्स की जगह कुछ एज्यूम करोगे तो आपको क्या करने का, जैसे आपने ये वाला स्टेप लिखा ना, पुट एक्स इक्वल टू दिस, आपको तुरंत डेरिवेटिव फाइंड करने का विथ रिस्पेक्ट टू द वेरिएबल जो आपने एज्यूम किया। मतलब मैं क्या करूंगा यहां पर, मैं इसको डिफरेंशिएट करूंगा विथ रिस्पेक्ट टू टी। अभी क्या होगा, एक्स का डेरिवेटिव डी एक्स बाई डी टी, फाइव टी का डेरिवेटिव फाइव डैश टी, ठीक है। अब ऐसा क्यों करूंगा, क्योंकि जब मैं सब्स्टिट्यूशन करूंगा तो एक्स के जगह फाइव टी आ जाएगा, राइट, बट फिर डीएक्स भी तो चेंज होना चाहिए ना, क्योंकि अभी ये dx क्यों है, क्योंकि फंक्शन विद रिस्पेक्ट एक्स में है। अब जब x अगर t में कन्वर्ट हो जाएगा तो फिर dx भी तो विद रिस्पेक्ट टू t में होना चाहिए। तो क्या मैं dx को डायरेक्टली dt लिख दूं क्या, तो हमको फाइंड करना पड़ेगा dx dt में क्या रिलेशन है, उसके लिए हमने इसको डिफरेंशिएट किया। अब क्या होगा, हमको मिला dx by dt is this, इस dt को यहां पर ट्रांसफर कर दो तो क्या मिलेगा मुझे। हाँ, अभी आप बोलोगे सर आपने डेरिवेटिव में बताया था ये dx by dt क्या है, कभी भी अलग नहीं होते ये लोग, yes or no? कभी भी अलग नहीं होते, बट इंटीग्रेशन ऑफ सब्स्टिट्यूशन में हम इस dt को इस साइड ले सकते हैं, ओनली इन दिस केस ऑफ सब्स्टिट्यूशन, सो एज टू फाइंड आउट व्हाट शुड बी रिप्लेस्ड फॉर dx, dx की जगह क्या रिप्लेस होना चाहिए, तो वो होना चाहिए फाइव डैश टी इंटू डी टी। अब मैं ये जो भी मैंने सोचा सब्स्टिट्यूशन, अब मैं यहां पर रिप्लेस करूंगा। रिप्लेस कैसे करूंगा, ध्यान से देखो, सपोज ये आई है, देयरफॉर आई इक्वल टू क्या होगा, इंटीग्रेशन ऑफ एक्स के जगह क्या करूंगा, जो मैंने एज्यूम किया एफ ऑफ फाइव टी, ठीक है। फिर डीएक्स की जगह क्या करूंगा, कमॉन फाइव डैश डी टी। आपको लग रहा है पूरा फंक्शन टी में आ गया विथ रिस्पेक्ट टू टी आ गया, तो आपको नहीं लगता यही तो इंटीग्रेशन था, इंटीग्रेशन एफ एक्स इज दिस, हेलो, अंडरस्टूड, किसी को कोई डाउट, ये जो मैंने एग्जांपल बताया उसके अंदर, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हाँ, अभी बहुत सारी चीजें आपकी ओपन अप होने वाली है, जो बहुत सारा था कि सर बहुत सारे कोई फॉर्मूले के इंटीग्रेशन नहीं थे, जैसे हमने साइन का इंटीग्रेशन पढ़ा था, कॉस का पढ़ा था, फिर डायरेक्टली sec स्क्वायर cosec स्क्वायर पढ़ा, फिर sec x cosec and sec x tan x and cosec cot पढ़ा, tan का नहीं पढ़ा, cot का नहीं पढ़ा, sec का नहीं पढ़ा और cosec का नहीं पढ़ा। अब वो सब सॉल्व हो जाएगा इंटीग्रेशन बाय सब्स्टिट्यूशन से, इसके लिए दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो कभी भी इंटीग्रेशन में अगर आप सब्स्टिट्यूट करोगे तो फर्स्ट स्टेप क्या होगा, डेरिवेटिव, उससे आप dx फाइंड आउट करोगे और फिर x के जगह उसको रिप्लेस करोगे और dx के जगह भी रिप्लेस करोगे, ठीक है। चलो आई होप आप लोगों को ये सब समझ में आ रहा है, तो हम अभी नेक्स्ट करते हैं।
Now we will start using the integration by substitution, and now we will derive some formulae which we have not done in the first exercise, and now we will add those formulas in our list of the formula of integration. So very first examples. इंटीग्रेशन ऑफ सपोज tan x मुझे फाइंड आउट करना. अभी तक आपके कोई आपके पास किसी का फॉर्मूला है क्या? फॉर्मूला है इसका? नहीं है, ठीक है. अच्छा एक चीज और मैं बता दूं बच्चों, जब भी हम सब्स्टिट्यूशन करेंगे x इक्वल टू 5t, हम उसको डेरिवेटिव करेंगे, राइट? डेरिवेटिव करेंगे ना उसको, तो dx विल बी रिप्लेस्ड बाई फाइव डैश टी डी टी. तो इसका मतलब हम कभी भी जब भी कोई वेरिएबल को एक्स को कुछ एज्यूम करें, तो आपको ये ध्यान रखना है कि जिसको आप एज्यूम कर रहे हो उसका डेरिवेटिव वहां पर होना चाहिए. क्यों? क्योंकि उसका डेरिवेटिव यहां पर आता है ना, डी एक्स बाई डी टी, तो वो एडजस्ट होने को इजी हो जाएगा, राइट? अभी जैसे मैं एग्जांपल बता रहा हूं आपको, जैसे टैन एक्स है, तो टैन एक्स को सबसे पहले मैं, अब डायरेक्ट तो कुछ कर नहीं सकते क्योंकि फॉर्मूला ही नहीं है, टैन एक्स को मैं साइन एक्स अपॉन कॉस एक्स लिख सकता हूं, यस और नो? कैन आई राइट लाइक दिस? आई थिंक मुझे ये फॉर्मूले से पहले ना मुझे तुमको कोरोलरी कुछ करा देना चाहिए. हाँ तो जस्ट होल्ड से ना, अभी थोड़ा सा एक स्टेप बैक जाते हैं वापस से. अभी भी एक्सप्लेन कर सकता हूँ मैं, समझ में आएगा आपको, लेकिन थोड़ा क्या है और अच्छे से समझने के लिए थोड़े दो तीन कोरोलरीज है, पहले उसको पढ़ लेते हैं फिर हम लोग करते हैं. कोरोलरी यू नो ना, इट इज डिराइव फ्रॉम द थियरम. हाँ सो टेक्सबुक में भी आपको ऐसी कोरोलरी करके दिया रहेगा, कोरोलरी वन. फर्स्ट वाला कोरोलरी तो ऑलरेडी हमको मालूम है, आप खुद बताओगे. मैं लिखूंगा बस कि अगर इंटीग्रेशन ऑफ एफ एक्स विथ रिस्पेक्ट टू एक्स इज जी एक्स प्लस सी, देन इंटीग्रेशन ऑफ एफ ऑफ ए एक्स प्लस बी विथ रिस्पेक्ट टू डी एक्स, एफ एक्स का डेरिवेटिव जी एक्स, तो एफ ऑफ ए प्लस ए एक्स प्लस बी का भी डेरिवेटिव तो वही होगा ना. हेलो, बस हम करते क्या, एक्स्ट्रा डिवाइड बाई कोएफिशिएंट ऑफ एक्स. ये पहले वाला कंसेप्ट, यस और नो बच्चों? ये हमने किया ना, अगर x के जगह लीनियर आ जाएगा तो हम उसको सेम अप्लाई कर सकते हैं फॉर्मूला, बट हमको डिवाइड बाय कोएफिशिएंट ऑफ x करना होता है, राइट? अब ये जो हमने रूल किया था ना बच्चों, ये भी इंटीग्रेशन बाय सब्स्टिट्यूशन ही है. कैसे? अब मैं उसका प्रूफ आपको बताता हूँ, ध्यान से देखोगे. प्रूफ हमको क्या प्रूफ करना है इसका इंटीग्रेशन, राइट? तो हमने किया लेट I इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ एफ ऑफ ए एक्स प्लस बी, मुझे इसका इंटीग्रेशन करना है. अब मुझे ये बहुत कॉम्प्लेक्स दिख रहा है, तो मैं क्या करूंगा, मैं एज्यूम करूंगा कि लेट यू पुट वर्ड पुट ए एक्स प्लस बी इक्वल टू टी. फिर क्या करते हैं इंटीग्रेशन में, जैसे हम कुछ पुट करें तो डिफरेंशिएट विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, एक्स में है ना यहाँ पर, तो विथ रिस्पेक्ट टू एक्स हम डिफरेंशिएट करेंगे, तो ये क्या हो जाएगा, ए एक्स का डेरिवेटिव वन, बी का डेरिवेटिव जीरो, दैट्स ऑल, इक्वल टू डी टी बाई डी एक्स. यस एवरीबडी?
मैंने यहाँ पर ऊपर कुछ dx कराया था क्या? यहाँ पर थोड़ा मैंने एक गलती कर दिया था लग रहा है, एफ एक्स का एक्स था ना, तो विथ रिस्पेक्ट टू एक्स ही हम इंटीग्रेट करते हैं यहाँ पर, विथ रिस्पेक्ट टू एक्स इंटीग्रेट करते हैं। तो क्या होगा बच्चों, विथ रिस्पेक्ट टू एक्स करेंगे तो एक्स का डेरिवेटिव 1 हो जाएगा, फाइव टी का डेरिवेटिव 5 t इंटू dt/dx, समझ रहे हो क्या? हेलो, थोड़ा ये चेंजेस देख लो, विथ रिस्पेक्ट टू एक्स है ना यहाँ पर, मैं ये तो हमारा हम तो एज्यूम कर रहे हैं टी, बट हमारा मेन तो एक्स है ना, तो विथ रिस्पेक्ट टू एक्स करेंगे, एक्स का डेरिवेटिव 1, फाइव टी का डेरिवेटिव 5 t, और फिर टी का डेरिवेटिव, और बाद में इस डीएक्स को इधर ट्रांसफर कर दिया, तो मिलेगा वही अपने को, डीएक्स इधर आया तो यही मिलेगा, समझे ना, वो चेंजेस नहीं होगा। यहाँ पर देखो, एक्स विद रिस्पेक्ट टू एक्स किया तो ये ऐसा मिल गया dt/dx, ए इंटू 1 ए प्लस 0 ए, तो इसका मतलब यहाँ पर आ गया ए, ये डीएक्स को इधर भेजा, डीएक्स इक्वल टू dt, बट हमको तो क्वेश्चन में डीएक्स है ना, डीएक्स को रिप्लेस करना है, ए को इस साइड भेज दो, ए को इस साइड भेज दो, तो डीएक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, 1/a dt। सबको यहां तक समझ में आया कि मैंने डीएक्स कैसे फाइंड आउट किया? अच्छा, अब इन सबको इसमें सब्स्टिट्यूट करके सॉल्व करो, देयरफॉर आई इक्वल टू क्या होगा, आई इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ ए एक्स प्लस बी की जगह टी लिखना है, एफ ऑफ टी हो जाएगा, करेक्ट, एफ ऑफ टी हो जाएगा, एंड डीएक्स को रिप्लेस करेंगे 1/a dt से, समझ में आया सबको? अभी 1/a, 1/a तो कांस्टेंट है, उसको मैं इंटीग्रेशन के बाहर लिख सकता हूँ, तो बचेगा क्या, इंटीग्रेशन ऑफ एफ ऑफ टी डीटी। अब आप सोचो, क्वेश्चन में दिया हुआ था कि एफ एक्स का इंटीग्रेशन विथ रिस्पेक्ट टू एक्स जी एक्स होता है, तो फिर एफ टी का इंटीग्रेशन विथ रिस्पेक्ट टू टी क्या होगा, जी ऑफ टी होगा ना, डू यू एग्री? तो 1/a ये हो जाएगा जी ऑफ टी प्लस सी। अब बाद में क्या करते हैं हम, जब भी हमारा इंटीग्रेशन हो जाता है तो हम बैक सब्स्टिट्यूट करते हैं ना, तो टी की जगह क्या एज्यूम किया था हमने, ए एक्स प्लस बी ना, तो इधर ए एक्स प्लस बी लिख दिया, तो बस यही तो प्रूफ करना था हमने को, देखो 1/a g(ax+b). हेलो, समझ में आया? तो वो जो रूल हमने किया, हमने ऑलरेडी फर्स्ट एक्सरसाइज में, वो हमने सब्स्टिट्यूशन मेथड से ही प्रूफ किया हुआ है, समझा सबको? हेंस प्रूव्ड। दिस वाज़ द फर्स्ट कोरोलरी जो हमने ऑलरेडी यूज किया है, इसको डायरेक्टली उसका प्रूफ देख लिया हम लोगों ने, राइट? नाउ कोरोलरी टू, ये भी उसके जैसा ही है, आपको डायरेक्ट मैं बताता हूँ। सपोज अगर आपको इंटीग्रेशन फाइंड आउट करना है एफ एक्स रेस टू एन इंटू, फंक्शन है उसके पावर में एन है, और जो अंदर फंक्शन है उसका डेरिवेटिव भी वहीं पर मल्टीप्लाइड है, ठीक है? तो हम इसका आंसर डायरेक्ट लिख सकते हैं, एफ ऑफ एक्स रेस टू एन प्लस 1 डिवाइड बाई एन प्लस 1 प्लस सी, प्रोवाइडेड दैट एन शुड नॉट बी इक्वल टू -1, ठीक है? इसका इंटीग्रेशन ऐसा होता है। अब ये क्या करो ना बच्चों, इसको एज अ पैटर्न, एज अ मेथड, यू नो, एक स्पेशल टाइप ऑफ फंक्शन के जैसा याद